तो किससे मुकाबला करना पड़ा? पुलिस, मुख्यमंत्री कैसा ऐसा प्रशासन। अरे भैया, कमलनाथ के पीछे खड़े कार्यकर्ताओं ने ऐसा जोश दिखाया कि मीडिया के सामने अपनी बात रख रहे कमलनाथ को पीछे पलटना पड़ा। दरअसल कर्नाटक की जीत के बाद भोपाल में कांग्रेस ऑफिस पहुंचे कमलनाथ को देखकर कार्यकर्ताओं ने भावी मुख्यमंत्री कैसा हो के नारे लगाना शुरू कर दिए, जिसके चलते कमलनाथ पीछे मुड़े और बोले, कौन है? तो किससे मुकाबला करना पड़ा? पुलिस, मुख्यमंत्री कैसा ऐसा प्रशासन। अरे भैया, कार्यकर्ताओं में ही नहीं, कमलनाथ में भी जोश दिखा और उन्होंने एमपी की जनता को सरकार बदलने की अपील भी कर दी। मैं मध्य प्रदेश के मतदाताओं से कहता हूं कि मध्य प्रदेश की तस्वीर अपने सामने रख लीजिए। 5 महीने बचे, मध्य प्रदेश को सही पटरी पर लाएं, मध्य प्रदेश के भविष्य को सुरक्षित। कर्नाटक में मिली जीत का असर अब एमपी में दिख रहा है। कांग्रेस ने चुनावी साल की शुरुआत में ही नया साल नई सरकार का नारा दे दिया था। कमलनाथ को भावी मुख्यमंत्री भी कांग्रेस ने लिखना भी शुरू किया। अब कर्नाटक के परिणाम के बाद एमपी में कांग्रेस जोश से भरी दिख रही है। यही वजह है कि इसका असर कार्यकर्ताओं में भी दिख रहा है। भोपाल से रविश पाल सिंह की रिपोर्ट, एमपी तक।